बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप बात्या भय पुणी लेउठिब कि बात्या सेपटे प्रचंड खरारे अदिनिया वर्षा आज राज्य में वर्षा बढ़ वर्षा पर पुणी आसुछि निया वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस वेदर तेबे याको नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्व ए वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे प्रचंड खरा मध्यरे अदिनिया वर्षार संभावना रहिछि राज्यर किछि जिल्ला रे वर्षा नै सतर्क करिछि पानीपाग विज्ञान केन्द्र। महाराष्ट्र मध्यभागरू संलग्न अंचल पर्यंत एक घूर्णिबलय सक्रिय रही फल समुद्र आड़ू जलीय बाष्पूर्ण वायु राज्य को प्रवेश करुछि तेणु उत्ताप और जलवायु मिसी किछि स्थान रे घड़घड़ी वर्षा कराइबे बोली केन्द्र स्पष्ट करिछि। तेबे आज वर्षा हेबाकु थिबा बेले आसंता 3 दिन पर्यंत राज्य में वर्षार परिमाण बढ़ियो बोली कहिछि आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे आज ओडिशार उपकूल जिला समेत केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल कंधमाल रायगड़ा और कोरापुट रे मध्यमरू प्रबल वर्षा हेब बोली संभावना रही फल तातु सामान्य त्राही मिल अन्य सब स्थान में आसंता 4 ରୁ 5 दिन मध्य तापमात्रा अपरिवर्तित रही विशेषकर अभ्यंतरण ओडिशा रे स्वाभाविक ठारू तापमात्रा 3 ରୁ 4 डिग्री अधिक रहिबो नै आकलन करिछि केन्द्र। सेहिपरि आसंता काली मयूरभंज बालेश्वर जाजपुर कटक भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर नयगढ़ खोर्धा पुरी गंजाम गजपति मालकानगिरी कोरापुट एवं आसंता परदिन केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर जाजपुर कटक भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर गजपति मालकानगिरी कोरापुट आदि जिले में प्रबल वर्षा हो पारे बोली सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे वर्षा सांगरे वज्रपातर विपद थिबारु एही समय मध्यरे घर पदा को न बाहरिया पई परामर्श दिया जाइछि। तो फ्रेंड्स एथिला वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना वर्षा पर पुणी आसुछि निया वर्षा सतर्क रुहंतु एवं सावधान रुहंतु। तेबे आगको पानीपाग को नहीं अधिक डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नवा वीडियो रे से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।